ऐसे उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। उनके एम्पलीफायर चैनल में आपका स्वागत है। आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये बाजार रिपेयर होने आया हुआ है। इसमें दिक्कत है, हमारा ऑन नहीं हो रहा है। देख सकते हैं इसे हमने ऑन कर दिया लेकिन ऑन नहीं हो रहा है। हमने सोचा आपके लिए इस वीडियो बनाया जाए। हमने इसके साइड के निकाल लिए हैं। इसके बाद में इसकी जाली को अलग करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर 4 स्क्रू हमारे दिए होते हैं। इन 4 स्क्रू को हम बारी बारी से खोल लेंगे। आपको स्क्रू को अच्छी तरीके से खोलना है। इसके बाद में हमने सारे स्क्रू खोल लिया है। तो इसके बैक कवर को हम इस तरीके से निकाल लेंगे। देख सकते हैं हमने इसके निकाल लिया है। इसके बाद में इसकी बैटरी वगैरह हम पहले चेक करेंगे। हो सकता है हमारी बैटरी ही डाउन हो, इस वजह से इसकी बैटरी हमने निकाल ली है। इस बैटरी के हम तार वगैरह निकाल लेंगे। 90% बैटरी ख़राब होने की वजह से हमारा डेड होता है। यहाँ पे हम दूसरी बैटरी लगा के पहले चेक कर लेंगे या इसके वोल्टेज चेक कर लेंगे। बैटरी अगर आपके पास नहीं है तो इसके पहले वोल्टेज चेक करना होगा। देख सकते हैं हमने मल्टीमीटर को ले लिया है। इसे 20 वोल्ट डीसी पे लगा दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं 0.22-23 के करीब वोल्टेज बन रहे हैं, जो कि हमारे गलत वोल्टेज हैं। हमें 2 वोल्ट करीब चाहिए थे। यहाँ पे 0.45 वोल्ट है, जो कि बैटरी हमारा बेकार हो चुकी है। इसी वजह से हमारे बहुत कम वोल्टेज आ रहे हैं। इसके बाद में यहाँ पे हम दूसरी बैटरी लगा के चेक करेंगे। स्पीकर ये हमारा लगा हुआ है। इस तरीके से बाहर को हम काट देंगे। और आपको इस तरीके की एक LG नाम से बैटरी आती है, LG 35। इस तरीके की बैटरी ले लेनी होगी, क्योंकि ये हमारी ख़राब वाली है, ये हमारी नहीं है। इसमें हमें यहाँ पे देख सकते हैं प्लस इस साइड है, माइनस इस साइड है। एक चिन्ह दिया हुआ है, प्लस के साइड प्लस, माइनस के साइड माइनस। हम इसका कनेक्शन करेंगे। सोल्डरिंग आपको प्रॉपर करनी है। आधार कार्ड लोन और कैश बिना बैंक खाते के इसके बाद में माइनस हमारा इस साइड है, माइनस को माइनस की सोल्डिंग कर देंगे, प्लस को प्लस की तरफ सोल्डिंग कर देंगे। सकते हैं हमने प्लस की तरफ प्लस, माइनस की तरफ माइनस सोल्डिंग कर दी है। सोल्डिंग आपको प्रॉपर करनी है। इसके बाद में से हम इस तरीके से यहाँ पर बैटरी को लगा देंगे। फिर से हम ऑन करके देखेंगे। देख सकते हैं अब हमारा ऑन हो चुका है और ब्लूटूथ मोड बोल चुका है। सिर्फ हमारी बैटरी ख़राब थी, इसी वजह से हमारी लाइट नहीं आ रही थी। ओके हो गया है। इसके बाद में से फिट कर देंगे, ये हमारा ओके हो जाएगा। आपको इसे फुल बैठाना होगा, ताकि हमें सारा आइटम लगाने में कोई भी परेशानी ना हो। इसके बाद में इसके स्पीकर को सही तरीके से लगा देंगे। फिर इसके हम बैक कवर को लगाएंगे। यहाँ पे पत्ते को आपको निकाल लेना होगा। देख सकते हैं बिल्कुल ही बैठ चुका है। इसके बाद में यहाँ पे स्क्रू वगैरह हम सारे टाइट कर देंगे। स्क्रू ड्राइवर की मदद से स्क्रू आपको बहुत अच्छी तरीके से टाइट करने होंगे।
हमने इसके सारे स्क्रू अच्छी तरीके से टाइट कर दिए हैं। इसके बाद में यहाँ पे इसे हम लगाएंगे। देख सकते हैं बिल्कुल इस आ चुका है। इसके बाद में इसकी जाली लगा देंगे। जाली आपको प्रॉपर इस तरीके से बैठा देना होगा। इसके बाद में इस साइड भी आपको इस तरीके से आ चुकी है हमारी जाली वगैरह। उसके बाद में इस साइड का है, इससे हम लगा देंगे। देख सकते हैं इस साइड हमारी फिटिंग हो चुकी है। इसे हम इस तरीके से रखेंगे और इसे भी इस तरीके से लॉक कर देंगे। आप देख सकते हैं हमने इसकी सारी फिटिंग कर ली है, तो ओके हो चुका है। इसके बाद में इसे ऑन करेंगे। ब्लूटूथ मोड। देख सकते हैं ब्लूटूथ मोड हो चुका है। इसकी लाइट देखेंगे। AUX मोड। इस साइड हमारा उल्टा हो चुका है, इसका मतलब इस साइड हमारे मोड चेंज हो रहे हैं। FM मोड। इस पट्टे को हम सीधा लगाएंगे। देख सकते हैं हमारा ओके हो चुका है। इसके बाद में इसका फंक्शन देख सकते हैं, लाइट हमारी वर्क करने लगी। ये हमारा ऑन ऑफ सब कुछ होने लगा है। इस तरीके के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम अपने चैनल पर इस तरीके के वीडियो डालते रहते हैं। फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।